मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम ममता जायसवाल, योर एसएसटी टीचर, डीएवी स्कूल, जादवपुर, भभुआ। अप टू पार्ट 9 वी हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड, इट मींस वी हैव सीन द फर्स्ट फेज ऑफ सीडीएम। हम लोगों ने सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट का फर्स्ट फेज क्या किया है, पढ़ लिया है। व्हाई इट वॉज कॉल्ड ऑफ, इसे वापस क्यों बुला लिया गया, ओके, ड्यू टू इट कन्वर्टेड अगेन इन द वायलेंस, जस्ट लाइक द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, ओके। नाउ वी विल सी इन विच पार्ट ऑफ द कंट्री सीडीएम हैज इंट्रोड्यूस्ड इन बिगनिंग। नाउ दिस इज द मैप ऑफ इंडिया एट दैट टाइम। साल्ट मार्च, फ्रॉम वेयर इट इज स्टार्टेड, इट इज द अहमदाबाद एंड इट इज द साबरमती एंड दिस वन डांडी। देन दिस एरिया इज नियर अबाउट, द डिस्टेंस बिटवीन साबरमती एंड डांडी इज 390 किलोमीटर। And during the salt march, this area was traveled by Gandhiji and their 78 volunteers. And where it was introduced? In South India, Tiruchappalli, Maharashtra, Sholapur, in first phase, okay? Second, Paldori, that Midnapur, Sialet, and the different states are there. Lahore, Rawalpindi, Peshawar, okay? Peshawar, you have already seen the study of Peshawar, that the Khan Abdul Ghaffar Khan was arrested from there, okay? These all are the centers of civil disobedience movement. It means, ये जो place आपको दिख रहे हैं, dotted place जो आपको दिख रहे हैं, यहाँ से क्या किया गया था? Civil disobedience movement का ये center place था. और यहाँ से इस movement को continue क्या किया जा रहा था? Run किया जा रहा था, first phase का, okay? Nagaland, Imphal, this is their states are there, okay? Now, we will see the second phase of CDM. अब हम लोग देखेंगे सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट का सेकेंड फेज क्या था, कैसे बुलाया गया एंड हाउ इट कंडक्ट। ना आफ्टर कॉलिंग CDM, जब फर्स्ट CDM को क्या किया गया, बंद कर दिया गया, सिविल डिसऑबिडियंस को गांधी जी ने, सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट को गांधी जी ने कॉल्ड ऑफ कर लिया, वापस बुला लिया, देन आफ्टर व्हाट टाइप ऑफ द सिचुएशन क्रिएट इनसाइड द कंट्री, ओके, इट मीन्स those who are the participators, they all become the disappointed. Obviously, अगर हम अपने किसी काम को बीच में रोक देते हैं तो हमें निराशा होती है, same condition is there. Now after that, Gandhi ji signed the Gandhi-Irwin Pact on March 5, 1931. First, Gandhi-Irwin Pact, it means first time Gandhi ji has sent a letter with 11 demands to the Irwin, Viceroy Irwin. But Viceroy Irwin has denied and the CDM was launched there. Again, Irwin has sent message to Gandhi ji and they signed a pact. The pact was signed on March 1931, okay, 5th March 1931. According to this pact, Gandhi ji agreed to attend the second round table conference in London. जो first round table conference हुआ था, ठीक है, उसमें जो हमारे INC के member थे वो लोग क्या थे, agree नहीं थे, it means they refused the conference. उन्होंने क्या किया था, conference को refuse कर दिया था, it means they don't want to attend the first round table conference and it was not very famous because that time the discussion which was be happened in the first round table conference was totally refused by INC member, okay, and the Irwin has kept the proposal of dominion status. Irwin ने क्या किया था, dominion status का proposal रखा था first round table conference में. Dominion status, it means like the puppet rulers, okay, you have already studied, Britishers have introduced three section. It means first is the direct war, second is the subsidiary alliance and one is the doctrine of lapse. According to this, that is same like the subsidiary alliance, like the puppet rulers, okay, dominion status. Now first round table conference was unsuccessful, so again Gandhi ji invited for the second round table conference in London, okay, and Gandhi ji agreed to attend this. After signing pact, the government agreed to release all political people. Before signing the pact, okay, Gandhi ji has kept a proposal that when I will sign this pact, at that time all the political prisoner must be released. Jitne bhi political prisoner ko kya kiya gaya tha, jail mein dala gaya tha, it means innocent, satyagrahis, children, women, wo sab ko aap kya karo, jail se bahar nikal do. Then Viceroy agreed. The negotiation broke down and he returned disappointed. Gandhi ji went to London
ओके, वेंट टू लंदन टू अटेंड द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, बट दैट कॉन्फ्रेंस वॉज नॉट बिकम सक्सेसफुल, वो जो कॉन्फ्रेंस था वो सक्सेसफुल नहीं हुआ, और गांधी जी क्या किए वहाँ से बिना ही किसी समझौते के, बिना ही किसी रीज़न के, इट मीन्स कोई वहाँ पे एक पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिला, और वो वापस कहाँ आ गए, निराश होकर के वापस इंडिया आ गए करके थे। ठीक है, गांधी जी वेंट टू लंदन, वो दिसंबर में गए कहाँ, लंदन गए सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड करने के लिए, बट वहाँ पे उस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कोई भी एक सक्सेसफुल या फिर कोई भी पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिलने के कारण वो वापस आ गए। एंड अगेन व्हेन ही रिटर्न बैक टू इंडिया आफ्टर दैट द कांग्रेस वाज डिक्लेयर्ड इलीगल ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, कांग्रेस को क्या अनाउंस कर दिया गया, इलीगल ऑर्गेनाइजेशन अनाउंस कर दिया गया। ऑब्वियसली ये सिंगल ही पार्टी थी हमारी जो पॉलिटिकल एक्टिविटी में क्या थी, एक्टिव थी करके, दैट इज़ INC एंड द खान अब्दुल गफ्फार खान एंड जवाहरलाल नेहरू स्टिल इन जेल। गांधी जी ने पहले ये प्रपोजल रखा था कि क्या करना है करके, पॉलिटिकल प्रिजनर को आप छोड़ देंगे। वॉइसराय वॉज एग्रीड एट दैट टाइम, बट व्हेन गांधी जी रिटर्न बैक फ्रॉम लंदन देन ही फाउंड दैट द खान अब्दुल गफ्फार खान एंड जवाहरलाल नेहरू वर स्टिल इन जेल, वो लोग क्या हैं अभी तक जेल में हैं करके। सो गांधी जी अगेन स्टार्टेड द CDM, और गांधी जी जब लंदन से वापस आते हैं वो अगेन क्या कहते हैं, लोगों को बोलते हैं कि अब हम लोगों को सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट क्या करना होगा, फिर से स्टार्ट करना होगा। इट मीन्स दैट इज़ द फेज ऑफ सेकंड सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट। ओके, अगेन ही वांट मास मोबिलाइजेशन और मास मूवमेंट फॉर द CDM टू। ओके, देन नाउ वी विल सी व्हाट इज देयर आइडियोलॉजी। ओके, नॉट द गांधी जीज आइडियोलॉजी, व्हाट इज द आइडियोलॉजी ऑफ द पार्टिसिपेंट, व्हाट इज देयर डिमांड एंड हाउ दे पार्टिसिपेट्स इन द सेकेंड CDM मूवमेंट। ओके, CDM देन हाउ पार्टिसिपेंट सॉ द मूवमेंट। अब हम ये देखेंगे, फर्स्ट CDM तो हमने देखा किस तरह से हुआ, CDM जो हमारा हुआ सेकेंड राउंड टेबल के बाद फिर से स्टार्ट किया गया, उसको हमारे जो पार्टिसिपेंट्स थे डिफरेंट सोशल ग्रुप्स जो थे उन्होंने किस तरह से देखा। ओके, फर्स्ट वी विल स्टडीड अबाउट द रिच पीजेंट्स। ठीक है, रिच पीजेंट्स लाइक द पटीदार्स ऑफ गुजरात एंड जाट्स ऑफ उत्तर प्रदेश। ठीक, रिच पीजेंट्स में कौन आते थे हमारे, मेनली आर द पटीदार्स ऑफ गुजरात एंड जाट्स ऑफ द उत्तर प्रदेश। देन वॉट इज देयर प्रॉब्लम एंड वॉट टाइप ऑफ द इन्वॉल्वमेंट वॉज देयर इन द CDM टू। देन देयर प्रॉब्लम इज हिट बाय ट्रेड डिप्रेशन एंड फॉलिंग प्राइजेस। ऑब्वियसली दे प्रैक्टिस और दे ग्रोन द कमर्शियल क्रॉप्स, ये क्या करते थे कमर्शियल क्रॉप्स ग्रो करते थे। ठीक है, और उसके बाद में ये देखा जाता था कि हम लोग देखते हैं 1930 में हमारे यहाँ क्या आया था, ग्रेट डिप्रेशन। ठीक है, यू हैव ऑलरेडी स्टडीड अबाउट द ग्रेट डिप्रेशन एंड द ईच पार्ट ऑफ द कंट्री वॉज अफेक्टेड बाय द ग्रेट डिप्रेशन। ओके, देन इन आवर कंट्री वी ऑल्सो अफेक्टेड बाय दिस। देन द ट्रेड डिप्रेशन वॉज देयर, इट मीन्स ट्रेड में उनको क्या होने लगा था, लॉस होने लगा था, और उसके बाद जो उनके कमर्शियल क्रॉप थे उसके प्राइजेस क्या हो गई थी, रिड्यूस हो गई थी, बिकॉज इट वॉज नॉट इन डिमांड एट दैट टाइम। ओके, देन अनेबल टू पे रिवेन्यू, और ये जो रिच पीजेंट्स थे दे वर अनेबल टू पे द रिवेन्यू, इनके पास इतने भी पैसे नहीं थे कि ये क्या कर सके, टैक्स पेड कर सकें करके। आफ्टर द रिसेंटमेंट ओवर रिफ्यूजल ऑफ रिडक्शन इन रिवेन्यू डिमांड। ठीक है, इनका क्या किया गया, इन लोगों ने जो क्या किया, रिडक्शन की डिमांड की थी, किस में, रिवेन्यू में रिडक्शन, यानी रिवेन्यू को ये बोल रहे थे ब्रिटिशर्स से, इन्होंने डिमांड की कि इनके जो रिवेन्यू हैं उसको क्या कर दिया जाए, रिड्यूस कर दिया जाए करके, बट ब्रिटिशर्स इनकी डिमांड को एग्री नहीं हुए। जॉइंट सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट, और उन्होंने इसी डिमांड के साथ में सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट को क्या किया था, ज्वाइन किया था करके। यहाँ पे स्वराज का मतलब इनसे क्या था, नॉट मीन द इंडिपेंडेंस, इनके लिए स्वराज का मतलब था रिडक्शन इन रिवेन्यू फॉर द रिच पीजेंट्स। ओके, फॉर देम इट वॉज स्ट्रगल अगेंस्ट हाई रिवेन्यू, इट मीन्स ये किसके लिए स्ट्रगल कर रहे थे, हाई रिवेन्यू के लिए स्ट्रगल कर रहे थे। दे आर नॉट डायरेक्टली स्ट्रगलिंग फॉर द इंडिपेंडेंस, ओके, दे आर स्ट्रगलिंग फॉर द हाई रिवेन्यू और अगेंस्ट द हाई रिवेन्यू।
Now disappointed when civil disobedience movement was called off. और जब बीच में ही सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट को कॉल्ड ऑफ कर लिया गया, इट मीन्स इनकी जो डिमांड थी वो एज यूजुअल ही रह गई. देर इज नो एनी पॉजिटिव और नेगेटिव रिस्पांस. द डिमांड्स बिकम एज यूजुअल, सो दे बिकम डिसअपॉइंटेड. इस कारण ये क्या हो गए, निराश हो गए. ओके, एंड रिलक्टेंट टू पार्टिसिपेट व्हेन इट वॉज रीलॉन्च. और जब CDM सेकेंड रीलॉन्च किया गया, CDM सेकेंड को लॉन्च किया गया, ठीक है, अगेन इसे इंट्रोड्यूस किया गया, उस समय इन लोग क्या थे, उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए बिल्कुल भी एग्री नहीं थे करके. उनकी कोई इच्छा नहीं थी कि हम अगेन गांधी जी को क्या करें, सपोर्ट करें करके. ये किसके बारे में हमने देखा, यहाँ हमने देखा रिच पीजेंट्स के बारे में. दे वॉन्ट रिडक्शन इन रेवेन्यू एंड दे आर हीटेड. दे आर नॉट गेटिंग द गुड प्राइस ऑफ देयर क्रॉप्स ड्यू टू द ट्रेड डिप्रेशन. Now we will see about the poor peasants. अब हम लोग देखेंगे poor peasants को. Rich peasants, they want reduction in revenue. But what is the demand and what the mean of Swaraj for the poor peasant? यहाँ पे Swaraj का मतलब poor peasant के लिए क्या था? They also faced similar problem as rich peasants. They also facing poor peasants is all poor peasants were also facing the problem of tax. Okay, but one more problem was there. Depression made it impossible to pay rent to landlord. It means all the poor peasants are tenants. Tenants, what it means? Tenant means the people who work or who take the land on rent for cultivation. Tenants उसे बोला जाता है जो rent पर क्या करता है, land का piece लेता है. और it means उसे दो तरह से पैसे paid करने पड़ते हैं. One in the form of rent and second as a form of tax. Okay, at that condition during the depression time, during the hit depression, they are unable to pay the rent. Then to whom they have to pay the rent? To the landlords. And who are the landlords? They are the rich peasants. One thing is there, their reduction of revenue. They are demanding reduction in revenue from the Britishers, but they are demanding rent must be not taken by the landlords, and this demand with the rich peasants. ये demand किसके साथ था? Rich peasant के साथ. And who are the rich peasants? They all are the Indians there. It means रेवेन्यू जो था ये ब्रिटिशर्स को देना था, बट जो रेंट के रूप में ये पैसे पेड करते थे वो किसको देते थे? इंडियन रिच पीजेंट्स को देते थे. बट रिच पीजेंट्स हैव रिफ्यूज देम. दे डोंट वांट टू रिड्यूस और दे डोंट वांट टू गिव देम एनी टाइप ऑफ कंसेशन फॉर द रेंट. वो पुअर पीजेंट को किसी तरह का कंसेशन रेंट में नहीं देना चाहते थे. कांग्रेस नॉट विलिंग टू सपोर्ट पुअर टेनेंट्स फियरिंग इट माइट अपसेट द रिच पीजेंट. अब हम यहाँ पे देखते हैं कि INC के जो मेंबर्स हैं वो सबको तो सपोर्ट करते थे, बट उन्होंने क्या किया था? दे आर नॉट सपोर्टिव विद द पुअर पीजेंट्स. क्यों नहीं थे वो पुअर पीजेंट के साथ सपोर्टिव? बिकॉज द डिमांड ऑफ पुअर पीजेंट वॉज नॉट डायरेक्टली टू द ब्रिटिशर, इट वॉज विद द रिच पीजेंट. एंड रिच पीजेंट क्या होते थे? रिच पीजेंट ऐसे पीपल होते थे जिनके पास पैसे ज़्यादा होते थे. और INC जो हमारी थी, इट मीन्स जो हमारा एक पॉलिटिकल पार्टी था, उसको हमेशा इकोनॉमिकली सपोर्ट कौन करता था? हमारे लैंडलॉर्ड्स करते थे, यानी रिच पीजेंट्स करते थे. तो वो पुअर पीजेंट को हेल्प दे करके ये नहीं चाहता था कि वो रिच पीजेंट को क्या करे, अपने से नाराज करे. ठीक है, इस तरह से कांग्रेस क्या करती थी, पुअर पीजेंट को सपोर्ट नहीं की. यहाँ पे हमने देखा कि पुअर पीजेंट को INC का भी सपोर्ट नहीं मिला, और जो इंडियन लैंडलॉर्ड्स थे वो लोगों ने भी उनको कोई भी कंसेशन नहीं दिया रेंट में करके. और ऑब्वियसली ब्रिटिशर्स वाज नॉट गोइंग टू रिड्यूस द टैक्सेस और द रेवेन्यू देयर. नो एक्टिव पार्टिसिपेशन बाय पुअर एंड स्मॉल पीजेंट. सो इन द CDM सेकेंड फेज देयर इज नो पार्टिसिपेशन ऑफ पुअर पीजेंट्स. Now we will discuss about the business community. Poor peasant, rich peasants, both we have to see. Now what is the demand and what the mean of Swaraj for the business community? Now we will see. Business class person like Jamnalal Bajaj, Wadilal Lalu Bhai Mehta, G.D. Birla, Ambalal Sarabhai, Purushottam Das and Thakur Das. These all are the name of prominent industrialist, okay, at that time.
दे डिमांडेड प्रोटेक्शन अगेंस्ट इम्पोर्ट्स एंड फिक्स्ड एक्सचेंज रेशन. नाउ वन थिंग इज देयर, ड्यूरिंग द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ऑल द इंडस्ट्रियलिस्ट एंड ट्रेडर्स वॉज गेटिंग मच बेनिफिट थ्रू द ट्रेड. ठीक है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय जितने भी हमारे जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे उन लोगों को क्या मिला था, बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिला था. किसका? दे वॉज इन प्रॉफिट बिकॉज एट दैट टाइम ऑल द यूरोपियन नेशन वॉज इंगेज इन द वर्ल्ड वॉर एंड द इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट वॉज प्रिपेयरिंग द गुड्स विच दे नीड. एट दैट टाइम अवर इंडस्ट्रियल सेक्टर वॉज डेवलप्ड इन वेरी वेल मैनर. ओके, सो वॉट इज द डिमांड ऑफ बिजनेस कम्युनिटी? इट मीन्स दे डिमांडेड प्रोटेक्शन अगेंस्ट इम्पोर्ट एंड फिक्स्ड एक्सचेंज रेट. ओके, दैट इज द रेट देयर. इट मीन्स इनकी डिमांड थी वेन द वर्ल्ड वॉर ओवर देयर, वेन ब्रिटिश अगेन रिटर्न टू इंडिया एंड अगेन दे स्टार्टेड देयर ट्रेड. एट दैट टाइम दे अगेन अपोज द इंडियन इंडस्ट्रीज एंड देन द बिजनेस कम्युनिटी डिमांडिंग द रिडक्शन इन इम्पोर्ट टैक्स एंड द फिक्स्ड एक्सचेंज रेट. ओके, सेटअप इंडियन इंडस्ट्रियल कॉमर्शियल कांग्रेस एंड दे सेटअप वन ऑर्गेनाइजेशन, इट्स नेम इज द इंडियन इंडस्ट्रियल कमर्शियल कांग्रेस, दैट इज इन 1921. एंड सेकेंड वन इज द फेडरेशन ऑफ द इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज, दैट इज इन द 1927. बाई होम इट वॉज मेड अंडर द लीडरशिप ऑफ जी डी बिरला एंड पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास. FICCI वॉज मेड. नाउ सपोर्टेड सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट. इन फर्स्ट फेज दे सपोर्टेड द सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट. ओके, एंड सम इंडस्ट्रियलिस्ट वॉज द मेंबर ऑफ INC ऑल्सो देयर एंड ऑल्सो दे इकोनॉमिकली सपोर्ट टू द INC. नाउ फेलियर ऑफ द राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस लॉस्ट देयर इंटरेस्ट इन सिविल डिसऑबिडियंस. वेन द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बिकम फेलियर एट दैट टाइम द बिजनेस कम्युनिटी ऑल्सो डिसअपॉइंटेड. ओके, सो दे वर नॉट शोइंग देयर इंटरेस्ट इन द CDM सेकेंड फेज. नाउ ग्रोइंग सोशलिज्म इन कांग्रेस एंड मिलिटेंट एक्टिविटीज कीप अवे फ्रॉम सिविल डिसऑबिडियंस मूवमेंट वैन रीलॉन्च्ड. ओके, सोशलिस्ट का सपोर्ट कांग्रेस को और मिलिटेंट्स एक्टिविटी के कारण ये बहुत ज़्यादा ही बिजनेस कम्युनिटी के द्वारा सपोर्ट नहीं किया गया वैन इट वॉज रीलॉन्च. जब ये क्या किया गया, रीलॉन्च किया गया. इट मीन्स हम ये देख सकते हैं कि सेकंड फेज में बिजनेस कम्युनिटी के द्वारा भी CDM को सपोर्ट नहीं किया गया. नाउ नेक्स्ट वन इज द वर्कर्स. वर्कर्स हु आर दे? दे आर द इंडस्ट्रियल वर्कर्स. ओके, दोज हु आर वर्किंग इनसाइड द इंडस्ट्रीज, दोज हु हैव प्लेड द इम्पॉर्टेंट रोल टू रन द इंडस्ट्रीज. लिमिटेड पार्टिसिपेशन ड्यू टू क्लोजनेस ऑफ कांग्रेस विद बिजनेस कम्युनिटी. अब यहाँ पे एक चीज आया, वन थिंग वी विल सी देयर. कांग्रेस और बिजनेस कम्युनिटी, ये दोनों का क्या था? क्लोजनेस था. इट मीन्स दे सपोर्ट टू ईच अदर. ओके, बिकॉज कांग्रेस वॉज द पार्टी. ओके, INC एंड द बिजनेस कम्युनिटी ऑलवेज हेल्प टू कांग्रेस इकोनॉमिकली. ठीक है, ये क्या करता था? हमेशा इकोनॉमिकली हेल्प कौन करता था? बिजनेस कम्युनिटी करता था. किसको? कांग्रेस को करके. सो द वर्कर्स नोन वेरी वेल दैट थिंग. ओके, सो दे नॉट सपोर्ट मच और दे नॉट इंटरफेयर ड्यूरिंग द CDM. एंगेज इन सम सॉर्ट ऑफ बायकॉट अगेंस्ट लो वेजेस एंड पुअर वर्किंग कंडीशन. कहीं कहीं पे इनको देखा गया. जैसे नागपुर रीजन में हम देख सकते हैं कि इन्होंने क्या किया था, अपना डिमॉन्स्ट्रेशन शो किया था. देन अगेंस्ट विच? अगेंस्ट द लो वेजेस एंड पुअर वर्किंग कंडीशन. इट मीन्स दे वॉन्ट इंक्रीमेंट इन देयर वेजेस एंड दे वॉन्ट बेटर वर्किंग कंडीशन इन नागपुर रीजन. ओके, कांग्रेस रिलक्टेंट टू इंक्लूड देयर डिमांड्स फियरिंग एलियनेशन ऑफ इंडस्ट्रीज. अब हम लोग देखेंगे कांग्रेस जैसे पुअर पीजेंट को सपोर्ट नहीं कर रही थी, सेम कंडीशन अप्लाइड फॉर देयर, इट मीन्स इंडस्ट्रियल वर्कर्स, दैट कांग्रेस वॉज नॉट रिलक्टेंट टू इंक्लूड देयर डिमांड. कांग्रेस ने इनकी डिमांड्स को अपने CDM मूवमेंट में इंक्लूड नहीं किया था बिकॉज
दे फील फियर फ्रॉम बिजनेस कम्युनिटी, इसलिए फियर फील कर रहे थे कि बिजनेस कम्युनिटी इनको इकोनॉमिकली सपोर्ट करना कहीं बंद ना कर दे करके. ओके, देन वी हैव सीन दैट द नंबर ऑफ रीजन बिहाइंड दिस एंड द मीन्स ऑफ स्वराज फॉर डिफरेंट कम्युनिटी वॉज डिफरेंट देयर. ओके, देयर ओन डिमांड्स. आफ्टर दैट वी विल सी द कांग्रेस वॉज सपोर्टिव, नॉट सपोर्टिव टू वर्कर क्लास एंड द पुअर पीजेंट्स. Okay, so they are not interested in the second phase of CDM. Okay, my dear students, chapter 10 completed. Okay, just you prepare your notes. Take care. Good day.